नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सब। आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कि एनटीपीसी का टाइपिंग कैसे होगा, टाइपिंग में हम किस किस भाषा में दे सकते हैं, टाइपिंग में कितने स्टूडेंट को बुलाया जा सकता है, टाइपिंग में कितनी गलती को माफ है, टाइपिंग कैसे देना है, इन सभी चीज़ों पर हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो को एकदम ध्यान से देखना, इसमें हर चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। और कट ऑफ से संबंधित हम एक एक बोर्ड का वीडियो बना चुके हैं बहुत अच्छे से। जो भाई कट ऑफ का वीडियो नहीं देखे वो कट ऑफ का वीडियो देख लेंगे। और जो भाई मेरे चैनल पर नए हैं, अपने भाई के लिए एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। देखिए लिखा है आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट कैसे देना है। टोटल एनटीपीसी में कितना पोस्ट है? 13 पोस्ट है, जिसमें 6 पोस्ट में टाइपिंग जो है आपका अनिवार्य है। टोटल कितना पोस्ट है? 13। 6 ठो ऐसा पोस्ट है जिसमें टाइपिंग एकदम अनिवार्य है। टाइपिंग में बुलाया गया मतलब टाइपिंग में टोटल कितने स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। अब जिस बोर्ड से है वहाँ पर जितना भी टाइपिंग का वैकेंसी है उसके 8 गुना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। मतलब अगर एक सीट है तो 8 लड़का को बुलाया जाएगा। टाइपिंग किस किस भाषा में हो सकता है? जो आपका टाइपिंग है वो 2 भाषा में हो सकता है। एक हो सकता है हिंदी में, एक हो सकता है इंग्लिश में। हिंदी में अगर आप टाइपिंग देना चाहते हैं तो 25 वर्ड पर मिनट। WPM का मतलब हो गया वर्ड पर मिनट। मतलब 1 मिनट में आपको 25 वर्ड को टाइप करना है। अगर आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट। 1 मिनट में 30 वर्ड को टाइप करना है। अब रहा टेस्ट टाइम, आपको 10 मिनट का टेस्ट होगा। इंग्लिश में 300 वर्ड मिलेगा और 10 मिनट मिलेगा। हिंदी में 250 वर्ड मिलेगा और 10 मिनट मिलेगा। और जो आपका है एक्यूरेसी 95% मांगता है। रेलवे में यही दिक्कत है। जो भाई टाइपिंग नहीं स्टार्ट किए वो टाइपिंग हर हाल में स्टार्ट कीजिए, क्योंकि इसमें एक्यूरेसी सबसे मायने रखता है। 95% और माफ आपका 5% है। 95% एक्यूरेसी चाहिए। मान लीजिए यहाँ 300 वर्ड का आपका टाइपिंग ले रहा है तो इसमें से 15 वर्ड अगर गलत होता है तो उसी को माफ कर सकता है, बाकी वर्ड को होगा तो आप फेल हो सकते हैं। और रहा हिंदी का बात, हिंदी में 250 वर्ड है तो इसका भी 5% माफ है, यानी कि 12.5 वर्ड यहाँ पर माफ है। और इसमें सबसे डेंजरस जो चीज़ है वो यही है, बैक स्पेस नहीं चलेगा। जो बैक स्पेस होता है कि आप टाइप करते समय गलत अगर टाइप कर लिए तो बैक स्पेस लेकर फिर टाइप कीजिएगा। रेलवे में ऐसा नहीं है। एक बार जो टाइप कर दिए वो टाइप कर दिए। इसके लिए सबसे ज़रूरी है प्रैक्टिस होना चाहिए। अगर आपका प्रैक्टिस नहीं है तो आप 100% है कि टाइपिंग में फेल कर जाइएगा। कोई बच्चा 5 से 7 दिन का टाइपिंग में पास नहीं हो सकता है। आप आज ही से डेली कम से कम 2 से 3 घंटा बैठकर टाइपिंग, जितना देर मोबाइल चलाते हैं उतना देर टाइपिंग का प्रैक्टिस कीजिए। आपका रिजल्ट 100% होगा, क्योंकि अधिकतर बच्चा टाइपिंग में ही फेल होने वाला है। फिर बात यह उठता है कि क्या आप अगर टाइपिंग में फेल हो जाते हैं तो दूसरा पोस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर फॉर्म भरते टाइम पोस्ट परफॉर्मेंस में अगर टाइपिंग को फर्स्ट में रखे हैं और टाइपिंग में फेल कर जाते हैं तो दूसरा पोस्ट नहीं मिलेगा। अगर टाइपिंग को बाद में रखे, नॉन टाइपिंग को पहले रखे हैं, अगर टाइपिंग में फेल भी कर जाते हैं और आपका नंबर अच्छा है तो नॉन टाइपिंग वाला पोस्ट आपको मिल सकता है। टाइपिंग के बारे में यही है। जो टाइपिंग में 13 पोस्ट है, 6 अनिवार्य पोस्ट है, 8 गुना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। हिंदी इंग्लिश में टाइपिंग होगा। हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट, इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट। 10 मिनट आपको टाइम देगा टाइपिंग के लिए। इंग्लिश में 300 वर्ड देगा 10 मिनट में, हिंदी में 250 वर्ड देगा 10 मिनट में। एक्यूरेसी 95% मांगता है, माफ आपको 5% करेगा। सबसे खतरा का निशान ये है बैक स्पेस नहीं चलेगा। और जिन भी भाई को जो भी समस्या है टाइपिंग से संबंधित कमेंट करके ज़रूर बताना है कि टाइपिंग से संबंधित क्या दिक्कत है, उस पर हम वीडियो लेकर आएंगे। और जो भाई मेरे चैनल पर नए हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि रेलवे से संबंधित बेस्ट ऑफ बेस्ट आपको गाइडलाइन इस चैनल पर मिलता रहता है। धन्यवाद।